जब भी सांप को चिड़िया के अंडे दिखते हैं वो बिना सोचे समझे उन्हें खा लेते हैं, लेकिन इस चिड़िया के केस में ऐसा नहीं है। ये दुनिया की सबसे स्मार्ट बर्ड्स में से एक पेंडोलिन टिट्स। ये अपने नेस्ट को इस तरीके से डिजाइन करती है कि सांप भी कंफ्यूज हो जाता है और शिकार नहीं कर पाता। ये सबसे पहले तो अपने नेस्ट को पेड़ से लटकते हुए बनाती है। सांप का वहां पर पहुंचना ही मुश्किल हो जाता है, और अगर वो वहां पर पहुंच भी जाए तो इस नेस्ट में ये 2 चैम्बर बनाती है। एक चैम्बर काफी बड़ा और उसका गेट एकदम ओपन होता है, लगता है अंडे यही होंगे। सांप इसमें घुस जाता है पर उसे अंडे ही नहीं मिलते, क्योंकि जो असली चैम्बर होता है वो इसे हिडन बनाती है। उसका गेट भी हिडन होता है, जहाँ का रास्ता सिर्फ ये बर्ड जानती है। अंडों को उसमें सुरक्षित रखती है और सांप ओपन वाले में आकर खाली चैम्बर देखकर निराश होकर वापस लौट जाते हैं। गजब टू बी बाज आदमी।